इस वीडियो के माध्यम से हम आपको रूबरू कराते हैं हमारी कंपनी में एक और सेटिस्फाइड कस्टमर से, जिनका नाम सैफई अहमद जी हैं, जिनके पास महिंद्रा 605 ट्रैक्टर के ऊपर हमारा बैको लोडर है। बैको लोडर मतलब आगे लोडर और पीछे बैको, इस तरह की मशीन है और करीब 12 साल से इस मशीन को चला रहे हैं और करीब 15 घंटे प्रतिदिन ये इस मशीन को चलाते हैं। ये इस मशीन से पूर्ण रूप से संतुष्ट हैं। तो इस रूबरू में कुछ सवाल और जवाब का प्रक्रिया चालू होती है। नमस्कार अहमद साहब, कैसे हैं आप? बढ़िया है साहब। तो साहब, आपके पास हमारा किस ट्रैक्टर के ऊपर बैको लोडर है? महिंद्रा 605 अर्जुन के ऊपर है जी। तो आपका निवास स्थान किधर है साहब? बहुत बढ़िया चलता है हमारा निवास स्थान। पूरा थोड़ा लगता है बरेली मुड़िया अहमदनगर भट्टे पे है। तो ये मशीन चलने में कैसी है साहब? बहुत बेहतरीन है। अच्छा, ये 2 मिनट 2.5 मिनट में ट्राई लोडिंग करी है। 2 मिनट और 2.5 मिनट में ट्रॉली लोडिंग करी है। अच्छा, बराबर में जेसीबी चल रही है। मैं इरादा करता हूँ जेसीबी बारा लगा ले, या तो मेरी ले जाए या अपनी छोड़ जाए। अच्छा, उस मशीन से भी बढ़िया चलती है मशीन? बेहतरीन चलती है। अच्छा, ये आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं? बिल्कुल जी हाँ, मैं इस बात की शर्त लगा सकता हूँ। और उस मशीन की तुलना में डीजल कैसा खाती है? बैको पे 4 लीटर, लोडर पे 5 लीटर। और दूसरी मशीनें कितना लेती हैं जी? ये तो 6 भी ले लेती हैं, 8 भी ले लेती हैं, 9 भी ले लेती हैं, 10 भी ले लेती हैं, इनको था नहीं। अच्छा, इनमें चोरी भी कर सकता है ऑपरेटर, इसमें चोरी नहीं कर सकता जी। तो मतलब, और ये ट्रॉली जेसीबी की तुलना में कितनी जल्दी भर देता है, देर में भरता है? ये पहले बढ़ती है। पहले भरती है जी। तो आप मतलब कि पूर्ण रूप से संतुष्ट हैं कि ये मशीन बहुत अच्छी है? बहुत अच्छी है और बहुत बढ़िया काम बहुत करती है। बढ़िया है, कम खर्चा है इसका। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से और अहमद साहब के माध्यम से आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि जिन लोगों के पास जेसीबी है या बड़ी मशीनें और जो ये कहते हैं कि ट्रैक्टर के ऊपर ये मशीनें कामयाब नहीं है, तो दोस्तों ये मशीन बिल्कुल पूरी मजबूती के साथ ये मशीन दूसरी मशीनों की तुलना में कामयाब है, सस्ती है, कम डीजल खाने वाली है, व्यापारी भाई के लिए लाभदायक है, व्यापारी भाई का पैसा बचाने वाली है, कम समय में ज़्यादा काम करने वाली है, मतलब कम खर्चे में ज़्यादा कमाई करने वाली मशीन है दोस्तों ये। दोस्तों, इसके साथ साथ मैं ये बताना चाहूँगा कि इस मशीन के अंदर मेंटेनेंस भी बहुत कम है। दोस्तों, कम पैसे के अंदर बहुत बढ़िया अगर मशीन किसी को लेनी है तो आप ABL का बैको लोडर लीजिए, बहुत बढ़िया तरीके से चलेगा। इसी वीडियो के माध्यम से मैं सभी दर्शकों का, सभी व्यापारी भाइयों का अभिनंदन करता हूं और उनके व्यापार में लाभ की, उन्नति की आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं। नमस्कार, धन्यवाद।